हे गाइस, वेलकम टू इन्फोटेक प्लस एंड वेलकम अगेन टू वन न्यू टेक वीडियो। फ्रेंड्स, अगर आप Xiaomi या Redmi का कोई सा भी डिवाइस यूज़ करते हैं और आपके फ़ोन में जो है वॉल्यूम की प्रॉब्लम आ रही है, यानी कि आपका फ़ोन का जो वॉल्यूम है वो बहुत ज़्यादा कम हो गया है। अगर आप मूवी देखते हैं या आप अगर कॉल पे किसी से बात करते हैं तो आपको लगता है कि आपके फ़ोन का जो वॉल्यूम है वो बहुत ज़्यादा कम हो गया है और आवाज़ बहुत ज़्यादा कम आने लगी है, चाहे ईयरफोन का वॉल्यूम हो चाहे या स्पीकर ग्रिल का वॉल्यूम हो। ये दोनों ही वॉल्यूम में जो आवाज़ अगर कम आ रही है तो फिर ये वीडियो आप लास्ट तक का देखते रहिए, क्योंकि इस वीडियो में कुछ आपको ऐसे सोल्यूशन बताने वाला हूँ जिससे आप अपने वॉल्यूम की स्पीड यानी कि वॉल्यूम का जो लेवल है उसे बढ़ा सकते हैं और आवाज़ काफ़ी अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने न्यू फ़ोन परचेज़ किया था तो आवाज़ अच्छी आती थी, लेकिन टाइम के साथ वॉल्यूम जो है वो डाउन डेफिनेटली हो जाता है। इसका क्या कारण है, इसको कैसे फिक्स करना अपने फ़ोन में, ये सारा सोल्यूशन इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो फिर ये वीडियो लास्ट तक का देखते रहिए और चैनल पर अगर पहली बार आए तो यार इसको सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को दबा लीजिए, जिससे जो मैं रोज़ वीडियो अपलोड करता हूँ उसका नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलता रहेगा। साथ में टेलीग्राम चैनल का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, इसको ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि जो भी इन्फॉर्मेशन आती है वो सबसे पहले आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाती है। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। तो चलिए गाइस देखते हैं कि वॉल्यूम की प्रॉब्लम हमारे डिवाइस में पहले आती क्यों है और इसको हमें कैसे फिक्स करना है। तो गाइस, अगर आप अपना फ़ोन जो है न्यू परचेज करते हैं तो वॉल्यूम का जो लेवल है वो काफ़ी अच्छा होता है और वॉल्यूम जो है काफ़ी अच्छे से काम करता है, यानी कि जो साउंड है वो काफ़ी ज़्यादा आपके डिवाइस में देखने को मिल जाता है। लेकिन टाइम के साथ अगर थोड़ा डिवाइस आपका ओल्ड हो जाता है तो ये प्रॉब्लम सारे ही डिवाइस में आ जाती है कि वॉल्यूम का जो लेवल है वो कम हो जाता है। अगर आप कॉल पे बात करते हैं तो भी वॉल्यूम का लेवल थोड़ा कम हो जाता है और अगर आप कोई साउंड वगैरह यूज़ करते हैं तो भी वॉल्यूम का लेवल यहाँ पर कम हो जाता है। लेकिन इसका एक परमानेंट सोल्यूशन है जिससे आप अपने फ़ोन की जो वॉल्यूम की प्रॉब्लम उसको फिक्स कर सकते हैं और ये बहुत सिंपल है और ये सारे ही फ़ोन में काम करता है। ज़रूरी नहीं कि आप रेडमी या पोको या Xiaomi का कोई डिवाइस यूज़ करते हो, ऑलमोस्ट ये सारे डिवाइस में काम करता है और आप इसको अपने फ़ोन से फिक्स कर सकते हैं। तो कैसे फिक्स करना है और इसका क्या कारण है, तो आप देख सकते हैं जो इसकी वॉल्यूम की जो ग्रिल होती है यहाँ पर, अगर आप मतलब आपका जो डिवाइस है थोड़ा ओल्ड हो जाता है तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा डस्ट आ जाती है। अभी अगर आप देख पा रहे हो तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा आपको डस्ट देखने को मिल रही होगी, जो कि आपके वॉल्यूम की ग्रिल के अंदर चली जाती है और इससे जो है वॉल्यूम का लेवल कम हो जाता है, क्योंकि अगर इसके अंदर डस्ट चली जाएगी तो साउंड सही से बाहर नहीं आ पाएगा, जिसकी वजह से यहाँ पर साउंड जो है वो दिक्कत क्रिएट करता है, यानी कि आपको ऐसा लगता है कि साउंड यहाँ पर कम हो गया है। तो अभी अगर आप यहाँ पर से देख पा रहे होंगे तो दिख रहा होगा ये वाली बिल्कुल ही माइक का जो ग्रिल है, मतलब इसका जो फ़ोन का जो ग्रिल है साउंड का, वो बिल्कुल ही ब्लॉक हो गया है। देख सकते हैं आप, अगर हम अपने फ़ोन को कहीं रख देते हैं मतलब डस्ट वगैरह तो डेफिनेटली जाना ही जाना है, तो ये सारी चीज़ों में डस्ट आ जाती है, जिसकी वजह से साउंड यहाँ पर जो है कम हो जाता है और आप सोचते हैं कि आपका फ़ोन का मतलब वॉल्यूम है जो मतलब कोई भी दिक्कत आ रही है, फ़ोन ख़राब हो गया है। तो ऐसा नहीं है, फ़ोन भी ख़राब नहीं हुआ है, माइक भी ख़राब नहीं हुआ है, स्पीकर भी ख़राब नहीं हुआ है। और इसको कैसे फिक्स करना, तो इसके लिए एक बहुत सिंपल सा मेथड है, मैं आपको बताने वाला हूँ। आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसका नाम जो है हिडन फीचर है। तो अगर आप यहाँ पर जाते हैं गूगल प्ले में तो इसको आपको ये एप्लीकेशन मिल जाएगा। तो आपको हिडन सेटिंग टाइप कर देना है और आपको ये जो सेकंड वाला ऑप्शन है ये आपको डाउनलोड कर लेना है। तो आप इसको डाउनलोड कर लीजिए, फिलहाल मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, इसको ओपन कर लेना है। तो फिलहाल मैं डेटा बंद कर दूँगा, एडवर्टीजमेंट वगैरह आ जाता है इसमें। तो यहाँ पर सबसे नीचे स्क्रॉल डाउन करके इस तरीके से आपको चले जाना। बहुत सारे फिलहाल इसमें फीचर मिल जाते हैं आपके फ़ोन से रिलेटेड, लेकिन आपको सबसे नीचे चले जाना है क्योंकि बहुत सारे लॉट्स ऑफ फीचर है। सबसे नीचे चले जाइए और सबसे नीचे आप जाएं तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग, स्पीकर सेटिंग, इस तरीके से मिल जाएगा। इस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो ये एक ऐसा ऑप्शन है, यहाँ पर आपका जो फ़ोन के अंदर जितनी भी डस्ट गई है स्पीकर के पास, यानी कि ये जो ग्रिल है आप देख सकते हैं यहाँ पर जितनी भी डस्ट वगैरह चली गई है, ये चीज़ आपकी डस्ट को क्लियर कर देगा, जिससे आपका फ़ोन का जो साउंड है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर बेटर हो जाएगा। तो आप ये देख सकते हैं स्पीकर क्लियर के नाम से मिल जाता है और हम इसको अगर ऑन करते हैं तो यहाँ पर एक 30 सेकंड के लिए एक साउंड की वेव को क्रिएट किया जाता है। मतलब एक बहुत खतरनाक सा साउंड यहाँ पर निकलता है आपके फ़ोन के स्पीकर से, जितनी भी डस्ट वगैरह है वो यहाँ से सारी बाहर निकल आती है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। और अगर आपके फ़ोन में ज़्यादा डस्ट है तो आप यहाँ से देख सकते हैं, इसकी इंस्ट्रक्शन देख सकते हैं। अगर इस फीचर को आप 1 से 2 बार यूज़ करते हैं तो जितनी भी ब्लॉकेज वाली डस्ट है वो यहाँ से निकलेगा। फिर भी अगर आपको लगता है कि नहीं है तो आप अपने फ़ोन को जो है यहाँ पर थोड़ा सा शेक कर सकते हैं। देख सकते हैं स्पीकर ब्लॉक्ड, हैवी रन 2 and 3 टाइम वाइल शेकिंग योर डिवाइस। इस तरीके से मतलब ऐसे आपको हिलाना है जिससे ये डस्ट जो है वो यहाँ से निकलेगी। तो इसको कैसे काम करता है, इसको हम जैसे भी ऑन करेंगे तो आप देख लीजिए यहाँ पे एक साउंड की वेव निकलेगी। देख सकते हैं ये काफ़ी ज़्यादा लाउडेड है। आपके फ़ोन में जब आप इसको यूज़ करेंगे तो लगेगा। तो आप थोड़ा सा साउंड इस तरीके से फ़ोन अगर ऐसे इस तरीके से आप इसको ऐसे कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जितनी भी डस्ट है वो निकल जाएगी और आपके फ़ोन का जो साउंड है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। इस तरीके से यहाँ पर देख सकते हैं साउंड भी आ रहा होगा।
तो देख सकते हैं ये 30 सेकंड के लिए इसको साउंड को जनरेट करता है। आप 1 से 2 बार कर सकते हैं, तो यहाँ पर जितनी भी डस्ट वगैरह है वो चली जाएगी। आप देख सकते हैं थोड़ा सा यहाँ पर जो क्लियर हो चुका है इस तरीके से, और इसको आप कपड़े से भी सब थोड़ा सफा कर सकते हैं जब डस्ट निकल जाएगी। आप देख सकते हैं आप यहाँ से ये बहुत ज़्यादा क्लियर है, इसके अंदर तक का बिल्कुल साफ दिख रहा है। तो आप 1-2 बार और भी ट्राई कर सकते हैं, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। इस तरीके से ये 30 सेकंड काम करता है। अगर आप इसको शेक करते हैं, इस तरीके से हिलाते हैं, तो ज़्यादा बेटर रहेगा, जिससे सारी डस्ट बाहर आ जाएगी और आपका फ़ोन यहाँ पर बहुत अच्छे से काम करने लगेगा। ये काफ़ी बढ़िया चीज़ है। फिलहाल मेरा साउंड का जो वॉल्यूम है थोड़ा कम है, आपको फ़ोन का वॉल्यूम फुल कर लेना है, जिससे काफ़ी बड़ी एक वेव जो है वो क्रिएट हो और सारा साउंड मतलब यहाँ से जो डस्ट है वो निकल जाए और आपके फ़ोन का जो स्पीकर का साउंड है वो यहाँ पर से काफ़ी बढ़ जाएगा। चलो फिलहाल हम इसको तो बंद कर देते हैं। और उसके बाद अगर हम बात करें स्पीकर की, तो यहाँ पर भी एक हिडन सेटिंग जो है वो छुपी रहती है, जिसके बारे में आपको नहीं पता है। फिलहाल ये रेडमी के सारे ही डिवाइसेस में काम करता है। अभी मैंने कस्टमर केयर पे कॉल कर दी है और यहाँ पर से आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी कभी कभी ऐसा लगता है कि कान पर लगाते हैं साउंड कम आता है। और अगर आप इस वॉल्यूम के एक बटन को अप की साइड करेंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बूस्टेड वॉल्यूम सक्सेसफुली। तो यहाँ पर अगर आप फुल वॉल्यूम होने के बाद भी आपको एक बार प्रेस कर लेना है, जिससे आपका जो वॉल्यूम का साउंड है वो मतलब बूस्ट कर दिया जाता है, जिससे आपका जो साउंड है काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। ये पोको के और रेडमी के सारे ही डिवाइसेस में काम करता है। आप इसको ट्राई करके देख सकते हैं, जिससे आपका जो साउंड है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ से आपको देखने को मिलने लगेगा। सो गाइस, वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स उसको शेयर कीजिए। चैनल पर अगर पहली बार हैं तो यार इसको सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को दबा लीजिए, जिससे जो मैं रोज़ वीडियो अपलोड करता हूँ उसका नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलता रहेगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। आई सी यू इन द नेक्स्ट वन।